ଏବେ ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର ପକ୍ଷରୁ ଆସିଛି ବଡ଼ ଖବର। म्यांमार और पार्श्ववर्ती पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर उपर घूर्णिबलय प्रभाव में आज उत्तर पूर्व और पार्श्ववर्ती बंगोपसागर अंचल में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना अच्छी। 48 घंटा मध्य लघुचाप अधिक घनीभूत हो उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर उत्तर ओडिशा और पार्श्ववर्ती पश्चिमबंग उपर भिडियो संपूर्ण वीडियो जाना पूर्व भिडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मानक बहु मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप प्रथम थर भिडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ जहाँफल जेकोसी पानीपाग संबंधी सठिक सूचना आपने सर्वप्रथम पाइपर। सूचना अनुसार लघुचाप प्रभाव में ओडिशार उत्तर उपकूल मयूरभंज केन्दुझर ढेंकानाल और अन्य जिलागुड़िक स्वल्पनु मध्यम धरण वर्षा हो। केतेक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। विभिन्न अंचल में बिजुली घड़घड़ी वर्षा होवार संभावना रही भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष सूचना जारी कर आज किसी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। 1 तारिख रु 3 तारिख मध्य वर्षा हो। 4 तारिख वर्षार परिमाण कमिव। पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष सूचना जारी कर आज केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर और भद्रक जिलार गोटे 2टी स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे। अन्य केतेक जिला को बिजुली घड़घड़ी और वर्षा नहीं हलदिया चेतावनी दी जाएगी। आज बालेश्वर जिलार गोटे 2टी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही सब जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी कर अन्य पक्षरे सुंदरगढ़ देवगढ़ ढेंकानाल संबलपुर अनुगुल कटक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर और खोर्धा जिलार गोटे 2टी स्थान में प्रबल वर्षा हो। उत्तर ओडिशा और दक्षिण उपकूल ओडिशा सुवर्णपुर बौद्ध कंधमाल बलांगीर और कलाहांडी जिलार बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा संभावना रही सब जिला सतर्क सूचना जारी कर 1 तारिख रु 3 तारिख जाए विभिन्न जिला गुड़िक प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी कर बेले 4 तारिख में वर्षार परिमाण ह्रास पाइब। वर्षा जो तलिया अंचल और चाष जमी जलबंदी समस्या देखा दे पारे। जल निष्कासन व्यवस्था और प्रस्तुत रखा कहुई। माटी रास्ता और घर कांथ भुसुड़ार संभावना रही। सहरांचल ट्राफिक समस्या संभावना रही। सहरांचल ट्राफिक समस्या उपुजार समस्या रही। चाषी को यही समस्यार यही समय सार और कीटनाशक रासायनिक सार प्रयोग न करने को गृहपालित पशु मान सुरक्षित स्थान को नहीं जावाक परामर्श दी जाए। आपण मैंने अलर्ट रुहतु। आपण अंचल केते परिमाण वर्षा होती हमको कमेंट माध्यम जनातु। वीडियो रिपोर्ट न्यूज टाइम।